अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे रावी की 70 सीसी सेल्फ स्टार्ट और गोल्ड एडिशन 2026 बाइक की। ये बाइक बाज़ार में काफ़ी मकबूल है, तो देखते हैं इसमें ऐसा क्या ख़ास बात है। तो सबसे पहले इसके फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले आता है इसमें सेल्फ स्टार्ट। तो ये सबसे बड़ी ख़ासियत है कि स्टार्ट की तकलीफ़ ख़त्म, बस बटन दबाएं और इंजन शुरू। ये फ़ीचर ख़ास तौर पर ख़वातीन और बुज़ुर्गों के लिए बहुत आसान है। अगर हम इसकी कारकर्दगी की बात करें तो इंजन शेयर के लिए बिल्कुल काफ़ी है। 70 सीसी आपकी रोज़मर्रा सवारी है, दफ्तर जाने या छोटे मोटे कामों के लिए बेहतरीन है। फ्यूल इकनॉमी भी बहुत अच्छी है। ये तकरीबन 55 से 60 किलोमीटर देने की सलाहियत रखती है, जो आज के महंगे दौर में बहुत बड़ा फ़ायदा है। कम वज़न होने की वजह से हैंडलिंग आसान है और ट्रैफिक में चलाना बहुत आरामदेह है। अगर हम इसकी अमली पहलू की बात करें तो सीटिंग आरामदेह है, पिछला शॉक एब्जॉर्बर सफ़र को नरम बनाता है, ब्रेक मामूली हैं लेकिन शेयर की रफ्तार के लिए काफ़ी है। अगर हम इस पे बात करें इसके कुछ नेगेटिव फीचर्स की, तो ये हाईवे या तेज़ दौड़ के लिए नहीं बनी। ये एक सादा, माशी और काबिल एतमाद शहरी सवारी है। अगर मैं अपनी राय की बात करूं तो अगर आप एक सादा, कम खर्च, आसान सेल्फ स्टार्ट वाली पुरकशिश बाइक नज़र आने वाली बाइक चाहते हैं तो रावी 70 सीसी सेल्फ स्टार्ट गोल्ड एडिशन कीमत के लिहाज से एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। ये शहर के रोज़मर्रा कामों के लिए प्रैक्टिकल और पुरकशिश चॉइस है। आखिर में इसकी हम प्राइस की बात करें तो ये 1,22,000 रुपये में आपको अवेलेबल हो जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैंने रावी सेल्फ स्टार्ट और गोल्ड एडिशन के बारे में जितने भी सवालात थे उनका मैंने जवाब दे चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो जितने भी नए व्यूवर्स हैं तो उनको मैं इल्तिजा करता हूँ उनसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।